बहुत कम लाइट है यार। Light of Life Trust, there's a lot of charity initiatives which we'll speak about, which is our first grand premiere is dedicated to charity. So that's our first performance on the 16th. And I'd like to call on our writer director, Sev Yadavasan. Then I'd like to call Umang Kumar, who's designed the production for us. Parveer Singh, who's done an outstanding job putting together original music. Shampa and Dorothy, who are photographers. And Cher, who's sung one of the songs. So, everybody, take a seat. So, I'm going to play the game. More than a producer today, a bit of a moderator. So, I'm going to give the mic first to the doctor, and she's going to say a few words. Good afternoon, everybody. It's really wonderful to start this event flow and on this auspicious day. Today is the full moon, and I'm sure Ashwinya production is really going to be as bright and luminescent as this moon for years to go, I hope. So I wish you well on this journey. And I feel that all the actors, as well as all those who have contributed to the creation of this production, will be thrilled at the super success of this production. And I feel that we are starting this entire journey with a very noble cause, a charity which is absolutely dear to Ashwin's heart as well as, of course, to mine. We've created Light of Life Trust, a foundation in India and US, where children who are underprivileged in rural India. See, there are many NGOs all over the urban part of our country. But nobody really wants to venture to the deep down dark villages of India. So what we have is more than 2 lakhs of children today who have undergone education, a personality transformation, and then finally a vocational choice which has made them absolutely self-sufficient and independent. So the whole idea is that we need to create a generation of youth who will really be the breakthrough generation for our poverty cycle in the country. And we've succeeded. So today these children are earning as a starting salary more than about 20,000, 8,000 to 10,000 rupees, whereas their parents today, after years of toiling and laboring, are earning just about 3,000 rupees. And a family of 5, 7, whatever, to manage. So these children really have created an absolute magic in their life. Their entire life has changed and transformed. And to see each of those success stories really brings tears to one's eye. One
is a professional engineer today who was managing a tea shop at the age of 10, having started it to earn a living because he didn't have both the parents. And then another one who was selling flowers in a kind of mandir, you know, place, bazaar. And suddenly now today she is working at Wellspun as an executive. Can you imagine the leap from a village where there are no lights, nothing available, where there is absolutely no ray of hope at all, from there to this kind of a magnificent life? And these stars or superstars, as I call them, are all my children. And I love them and absolutely cherish them and try to do such a lot for them. And Ashwin has always joined hands with me to support this entire charity. And I'm proud today that all of you are here who will create greater awareness, because there are 4.5 crore children who are school dropouts at the age of 8 standard. I mean, at the 8th standard level. Because government stops supporting the education at that stage. So they have no means except to become either laborers or to work as a domestic servant or at some hotel, a menial job or whatever it is, and that would have been their life. And to imagine that from that to this leap is a big task. Big. Director, passion, many more things which I'd like to say, but I'll let him say the word. Thank you. Writer, director, mind, talking, demonstration. So, I think it's been surrounded by the previous people. Some will be better, right? I'm speechless, so you can just forgive me for that. Even Gates also, we've been working on this for the last 1.5 years, figuring out how to do this for the stage. I mean, that was the sole purpose. Wo Arjun Mashli wala jo concept tha, Mashli ki aankh. The work has been like that, and he's been very kind to hold my hand, be with me all along, and फिलहाल मैं इतना ही कहता हूँ, और and as it happens, I love him. Kumar, I've known him for so many years, like a brother. He designed Alchemist, Polokolis Alchemist, for us the first time. And I just was struggling to find the right person who has the right sensibilities to do some of this, and I couldn't think of anyone else but Umang. So Umang, if you can say a few more. Ashwin, thank you for giving me this opportunity, and like I know from the longest years that I know myself, I thought I was born in a theater, you know, and literally born in a theater, because my mom used to stay in Chennai, Madras at that time, and her house was adjacent to a theater. The balcony would come out in a theater, so her life was theater. And from my childhood, I've been always acting in theaters, and throughout, acting was my passion. When it happened that I had to go behind the scenes and started designing the sets, obviously the passion just came out in me, like, okay, I can act on the stage, so what all I require, I used to design myself. And that led on to, you know, designing anything and everything that I've done throughout my life. When Ashwin gave me this offer, okay, you know, design and make this Devdas, which is done for so many years. No, different people have attempted it and done it. Now, Brave Seth has come on board and
And you know, when he came and narrated the story, I said, okay, this is something new, this is some new style of making. And in theatre, it's for the first time. So I said, why not? Let's give it a try. And I'm just designing it, and my guys will be making it. But yes, what new can we offer? That's what I'm here for. And because we've done everything possible in theatre. So we challenge ourselves, and you know, he challenges me, I challenge him, and okay, aisa karenge to kaise lagega? And that's how maybe we're trying to, you know, reinvent a theatre that you've seen before. And somehow we've succeeded, and hopefully you all will like it. Thank you. You know, besides designing the production, we were struggling with the logo, the right inspiration for the logo. We got the best teams to sit down and do it. We got so many variations of it. Just wasn't right. So our head of production, Ava, said, listen, we should talk to Omar to design the logo. So this logo of Devdas has been designed by Omar and his team. In a matter of 48 hours, 21 different logos were presented to us. And this one appealed. I mean, then we got into debating for 5 days to figure out which one, because we were confused. One was better than the other. But this one spoke the story more than anything else. There's a lot that goes into this logo, which Omar has taken from the script. So that's what it takes a real good designer, is that he understands the pulse. And that's exactly what he's done. So this one logo tells you volumes if you look at it really closely. The next person who's not spoken too much about, who's a diamond in Uncut Diamond, is Parveer Singh. I mean, he's probably, I think, one of the most remarkable music composers, and nobody has actually unveiled his work, and I think this is, Devdas is going to be that huge platform. Sensibilities, understanding from a content perspective, design of music, creating music, the right instrumentation. In fact, a lot of people that I mean, listen to music, they said, really? And I think it's going to grow on people. So I'd like Parvesh to say a few words, yeah? Subsequently, Saif sir and Ashwin, like, bahut thanks in logon ka jo mujhe choose kiya iske music ke liye. We started on the music, I think, year and a half back. And Saif, he gave me around 12 songs to compose all on different situations. So, हम लोगों के पास ये भी बहुत बड़ा एक challenge था कि पहले जो movies बनी हैं या उनसे हम लोग कैसे अलग करें, क्या करें. So, एक डेढ़ साल तक हम लोगों ने music के ऊपर काफी काम किया. Rock based बनाए, ठुमरी के ऊपर बनाए हैं. We have done symphony in Chennai for Devdas. So, lot of things we have done in music. And Ashwin, thanks a lot. Like, उसने हम लोगों को ऐसा budget दिया कि हम लोग हर कुछ सब सारी possibilities हम लोगों ने जो भी थी कि सारे अच्छे singers हम लोगों ने इसमें लिए. तो yeah, thanks a lot Ashwin and thanks a lot Sir. And yeah, thanks. These guys keep growing, and we're very exacting. We're very demanding as producers and director too, but this is something that we feel that these two could only achieve this because the kind of contemporary style that we're looking at, which is going to be appreciated not only by Indian audiences but international audiences. I'm going to say a few words about this. Hello everybody, thank you. Ashwin, sir, and Sam, sir, for having Bertrand and me be a part of Devdas. It's almost like it's a dream come true because we've grown up listening to these stories. Devdas has been a huge inspiration for the two of us, and the story that Saif sir has written, so close to the original but yet so different. And I think that is what challenged us, that is what made us so excited about the whole process, and we're very fortunate to have
working with everybody who was a part of this project, because it's a great experience for all of us sharing and developing this together. Big hello to everyone, and I do sincerely say thank you to Ashwin for letting all this happen. I really believe that life has a beautiful way of bringing people together. Whatever the reason might be, a beautiful project like this, bringing like-minded artists together, I think this symphony of energies is what creates something special. And I mean us people over here, and also all the wonderful cast, and also definitely the amazing crew which will bring this all together. It's almost like when a big Avengers team over here, fantastic people with their fantastic powers coming together to make something special. So I just like to say thank the universe for making this happen. Congratulations to all of us as a wonderful team, and I just hope we all shine out wonderfully in what we do. So God bless to everyone. Cheryl, I'd like him to say a few words. गाने के लिए बनाऊं मैं तो गाना ही गाता हूँ. आप सभी को बहुत-बहुत शुभकामनाएं इस नए वेंचर के लिए. सैफ साहब, आपको ईजी प्रोडक्शंस, उमंग परवेश, आपको बहुत-बहुत शुभकामनाएं. ये मैंने बोला गाना है. आस का पंछी कुछ भी नहीं, आरज़ू जीने की कुछ भी नहीं, तेरे बिना जीवन कुछ three of my actors are not here today. One is Bhavna Pali and Sunil Falwar. So I will at some point and get them on video, and we will speak to them too. Yeah. So Gaurav, it's now with you, man. मैं traffic में फंसा हुआ ये सोच रहा था रास्ते में कि मैं जब ये mic मुझे पकड़ाएंगे तो मैं क्या कहूँगा. और बहुत तकलीफ है इसके बारे में कुछ कहना, क्योंकि इतना कुछ है कहने के लिए, इतना कुछ है कि कभी कभार
आपको लगता है कि कुछ ना कहूँ तो बेहतर है, पर क्योंकि आज हम कहने के लिए ही आए. थैंक यू सैफ सर. फर्स्ट ऑफ ऑल अश्विन, आई थिंक दिस इज वन ऑफ दोज एज एक्टर्स यू नो हम लोग अपने पार्ट्स चुनते हैं जब हमें वो ऑफर होते हैं. आई थिंक ये वो पार्ट है जिसने हमें चुना है. एंड एक बहुत क्रेजी सी फील है, ऐसा लगता है दैट एवरीबडी हियर वाज डेस्टिन्ड टू बी हियर. इट्स ऑलमोस्ट लाइक जिस तरीके की अनमिट कहानी देवदास की है, उसी किस्म का कुछ एक कनेक्शन सबका है इस कहानी से, और इसलिए हम सब यहाँ हैं. हो सकता है कि मैं आधा देवदास पर गया हूँ इसलिए ऐसी बातें कर रहा हूँ, बट दैट इज व्हाट आई जेन्युइनली फील. एंड इस डेस्टिनी की कॉल के लिए एक बार फिर मैं सबको थैंक यू कह देता हूँ. इतना जादू है इसमें, इतने अलग अलग किस्म का जादू, कहने वाला, दिखाने वाला, सुनाने वाला, महसूस करने वाला, हंसाने वाला, रुलाने वाला, कि मैं सिर्फ ये कहूँगा कि आप एक बार आइए और वो जादू आपके सिर पर नाचता रहेगा अगले 6 महीने. उस 6 महीने के फ्री के नशे के लिए एक बार आइए. थैंक यू. गौरव ने एटलीस्ट ट्रैफिक में बैठे बैठे सोचा क्या बोलना है. मैं बिल्कुल कुछ सोच के नहीं आई. आई जस्ट वांट टू थैंक सेफ सर फॉर मेकिंग मी अ पार्ट ऑफ दिस प्रोडक्शन एंड अश्विन ऑफ कोर्स. आई फील एक्सट्रीमली लकी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस अमेजिंग शो. एंड एज गौरव सेड, इट इज गोइंग टू बी मैजिकल ऑन स्टेज. The way Sef sir has directed it, the way the music has come along, the way Shampa has brought in so much life on stage with the dances and the choreography and the wonderful performances by the entire star cast, I think it's going to be a grand show, and I really hope and pray, and actually I'm sure you all will love it. Namaste, aap sabhi ko. और शुक्रिया ये हमारे इस पागल पर में आप शामिल होने आए हैं. द डायरेक्टर इज हियर. तो मुझे रिहर्सल्स की याद आ गई. मैं सुखदा खांडकेकर बारो का किरदार अदा करने की कोशिश कर रही हूँ. और जैसे कि गौरव ने कहा, हम लोग सभी लगभग आधे अपने कैरेक्टर्स बन चुके हैं, तो बहके बहके बातें करते रहते हैं. मेरे ख्याल से देवदास मेरी जिंदगी में इसलिए आया है क्योंकि ये एक लाइन है जो हम लोग यूजुअली सुनते रहते हैं कि अधूरा प्यार जो होता है उसकी डेप्थ बहुत ज़्यादा होती है. और ये हमेशा हम सुनते हैं और सुनने में बहुत अच्छा लगता है. लेकिन जैसे पारो बन रही हूँ मैं और जहाँ मैं पहुँची हूँ, मेरे ख्याल से देव पारो का नाम कभी लैला मजनू, जूलियट, रोमियो इनके साथ लिया नहीं जा, लेकिन लिया जाना चाहिए क्योंकि किसी के प्यार में आप बर्बाद हो जाए और वैसे जीते रहे, चाहे वो चंद्रमुखी हो, चाहे देवदास हो, चाहे पारो हो, और अपनी अपनी किस्मत उन्हें जहाँ ले जाती है एक प्यार के चलते, बहुत बड़ी बात. सो मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है. आई एम ब्लेस्ड, एक्सट्रीमली ब्लेस्ड टू हैव सेफ एज द डायरेक्टर, जो आपके पर्सनैलिटी के और आपके टैलेंट्स के हर पहलू को पहचानते हैं और आपको एज तक पुश करते हैं, उस एज तक जहाँ पे आप खुद नहीं जानते कि यहाँ पे आप पहुँच पाते हैं. आई एम ब्लेस्ड टू हैव शंपा एंड गोडविन एज आर कोरियोग्राफर्स, बिकॉज हमें इतनी खूबसूरती के से लव्स अगर मिले हैं तो मूवमेंट्स और मैजिक आप दे रहे हैं. आई एम एक्सट्रीमली ब्लेस्ड टू हैव दिस वंडरफुल को एक्टर्स टीम, जिनके साथ हर दिन एक नया मज़ा, नया मैजिक, एक प्रेशियस पल मुझे मिलता है. और अश्विन, थैंक यू सो मच हम सबको एक साथ लाने के लिए, क्योंकि आप ये नहीं करते तो ये सब बन नहीं पाता. परिवेश जी, आपका म्यूज़िक हम दिन ब दिन पागल होने के ज़्यादा करीब पहुंचाने वाले जिम्मेदार आप हैं, क्योंकि ये खूबसूरत चीज़ आपने हमें गिफ्ट की. थैंक यू सो मच. थैंक यू.
स्मिता जी को मैंने बहुत कन्विंस किया कि ये प्ले ना करें Hi, good evening, everybody. And I'm very happy that I'm doing the play. You were not so good at convincing me. In fact, जब मैं पहली बार reading के लिए गई अश्विन के office में, तब सैफ सर ने मुझे एक ही सवाल पूछा, ये इतना छोटा रोल है तुम क्यों करना चाहती हो? I said, रोल छोटा बड़ा उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है. But a couple of reasons why I wanted to do the shows. First is, I know Ashwin. For many years, I've done so many shows with him, many years. It's almost more than 20, 25 years that I know him. Secondly, I have done a lot of theatre, lot of movies, lot of serials, sab kuch ho chuka abhi. I wanted to be a part of this grand show. That was the reason why I selected, I said, no, I will do it, because the chote show was so care, but not at this grandeur and this ostentatious kind of a presentation, which was what lured me into it. And I have seen Sef sir's previous plays, so mujhe pata nahi tha unke bare mein, main jaanti nahi thi unko personally. Jab unhone mujhe bataya ki these are the plays that he's done, one was with Shekhar Suman and Nikti Nawalwala, Ek Mulaqat, to ye sare shows maine dekhe, Satish Kaushik wala bhi maine dekha. तो आई टू वंडर माय गॉड, डायरेक्टर हर जगह पे इतना दिखता है, यहाँ पे कौन है मुझे नहीं पता. द लेटेस्ट वन आई सॉ वाज मिरर मिरर मिनिशा लांबर्स. आई सेड माय गॉड, आई मीन द वाइ देन आई न्यू हु ही वाज, बट यू नो द परफॉर्मेंस दैट ही गॉट आउट ऑफ इट वाज एक्सीलेंट. फ्रॉम द टाइम ऑफ रीडिंग द स्क्रिप्ट टिल यस्टरडे, द होल प्ले एवरी टाइम जंप्स अप एवरी 6 inches. Yesterday, I said, oh my God, what is happening here? Every actor jumps up 6 inches every day. Kuch na kuch naya ho jata hai har kisi ke saath. I'm sure all of us will agree with this, that every day some new pehlu nikal aata hai yaar character ka. I said, oh my God, this only somebody, I've never worked with somebody so sensitive on stage, very honestly, due respect to all my directors, somebody so sensitive ki har din ek nahi kuch cheez nikal aati hai. हर कैरेक्टर में परफॉर्मेंस करने में बड़ा मजा आता है. सो दिस इज ऑल्सो फ्यू रीजन सेफ सर वाई आई एम डूइंग द प्ले एंड आई विल कंटिन्यू टू डू इट. सो आई एम रियली एंजॉयिंग द होल ग्रैंडियर ऑफ द होल थिंग एंड आई लव ऑल दीज चिल्ड्रन ऑफ माइन. आई एम अ मदर इंडिया, व्हाटएवर आई हैव ऑलवेज प्लेड एवरीबॉडीज मदर्स एंड आई गेट वेरी प्रोटेक्टिव अबाउट माई चिल्ड्रन. So I love the whole, yesterday Komal and I was saying that the whole energy of the whole cast is very nice at the moment. You know, puri family ki jaise abhi se hi ban gaya hai, to aage chalke to hum pata nahi kya karenge. Thank you so much Ashwin once again for having cast me for this role. Sir, Sef sir, bahut bahut shukriya aapka. And everybody else, I've not danced with Chappa. I don't even try because you'll forget dancing if you try to do that to me. So thank you very much for all of you being here, and I'm sure this will be something. One more thing, the other day when I was giving the interview, somebody asked, the gentleman asked me, ki I probably am the only Kaushalya who played the movie and the theatre. Up till now, jo bhi cinema hua hai, uske natak bane nahi hai. Ek tha Mughal Azam, usme to film ka liye koi bhi kalakar nahi, but yahan pe I'm the only so far. कौशल्या जो फिल्मों में वही रोल मैंने किया है और अभी भी यही रोल मैं कर रहा हूँ. थैंक यू सो मच. सुनील पावर इज इन पेरिस राइट नाउ, सो एज यू नो वी डोंट लाइक यू मिस आउट ऑन एनी ऑफ आवर कॉल्स. ओके, वी आर इन मिडल ऑफ अ प्रेस कॉन्फ्रेंस, डू यू वांट टू से फ्यू वर्ड्स? Very happy to be a part of this team. It's a wonderful team. All the actors and singers, the dancers are fantastic. They are doing a wonderful job. Set designer, Oman sir, and costume designer. Everybody is fantastic. We're working very hard for this. And I hope zyada se zyada log aaye play ko dekhne ke liye. And I feel very blessed. I have to come to Paris for a movie shooting. And I'm very happy that I can connect with you and share my view on Devdas. So if you have any question, if you want to ask anything, I'm available. You can ask me. Okay.
Okay, so we'll all connect with you directly. Okay. Hello? I'm playing Kaushal as part, and I'm really, really very thankful to Sam sir and Ashwinji for making me part of this wonderful production. And I'm sure you all are going to love it. It's turning out to be a very, very good production. So I hope to see you all there. Thank you. Hi, my name is Komal Chabria. I'm also one of the mothers. कौशल्या बहुत ज़्यादा माएँ हैं बिकॉज ये पूरा प्ले जब आप आकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि माँ की वजह से ही ये सब कुछ हो गया दैट इज़ माई होल सेल माँ है एंड या अगेन आई एम वेरी ग्रेटफुल टू अश्विन सर सैफ सर के साथ मेरी मुलाकात 10 महीने पहले हुई थी the reading and ever since I have been in love with the script, the entire idea of Devdas, which is pehle kai baar padh chuke hain, dekh chuke hain, but this is different. That I can definitely say. Wo aapko difference kya hai, aapko pata chalega jab aap aakar dekhenge. And of course, the magnanimity of the play, jis huge scale par banaya ja raha hai, I'm so proud to be associated. With all the actors, Gaurav, Subda, Anshul, Manjari, Bhavna, Sunil, it's like a family now. Yeah, yes, and of course, I'm the mine. So yeah, it's a big, huge, happy family, and I hope आप सब जब आकर देखेंगे तो आपको वो energy पता चलेगी मुखर्जी family family कैसी है क्या हुआ था उनके साथ क्या हो रहा है because everybody's so engrossed and so involved and everybody is just caught the character so beautifully. The songs, of course, Parivesh ji, मैं कल ही बात कर रही थी. During the rehearsals, जब वो गाने play होते हैं, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं. I mean, I've cried so many times quietly just listening to the songs. They are so touching. Shambhas, Ravi's dancers are amazing. मैंने उनको भी कहा है कि तुमको डांस करते देख मुझे दिल को भी डांस करने मेरा मन नाचता है अंदर से इट्स टर्न्ड आउट सो ब्यूटीफुल सैफ सर की जो डायरेक्शन है अमेजिंग एवरी टाइम ही कम्स अप जैसे आप कह रही थी कि कुछ ना कुछ नया निकल आता है व्हिच इज या यू जस्ट ग्रोइंग एवरी डे एंड या आई एम जस्ट हैप्पी थैंक यू फॉर कास्टिंग मी इन दिस मैग्नम ओपस सी यू ऑल Now, a little quickly because we have to unveil the. Yeah, I'm sure because a lot of things have already been spoken about. So, I would of course like to thank everyone who's worked in this. But everyone. I'm sure we all have done some good that we all are here. We are blessed to be a part of this. धीरे धीरे करके reading करते करते acting करते करते आप कैसे character बन जाते हो आपको खुद नहीं पता चलता है. For that matter, I forgot I'm playing Paro. So that happens with you, and it's so magical because you start living that, and every day you discover a new side of the character. The songs are amazing. The choreography. I mean, there were times when I would look at Shampa like, how will I do this? But then she would be like, just breathe. You can do it. And just those few words, they just push you beyond your limits. And I'm sure all of us have pushed. A lot, you know, we used to think that, you know, probably this is the only thing we can do, but we have pushed beyond our limits, all of us. And I just wish all of us good luck, and I know this is going to be a success. Thank you so much. Okay, Bhavna Pali. Hi, Bhavna ma'am. Sorry, I've not been able to there today. I've seen a get up for a film in Hyderabad, but I've been asking to see a lot of the Bhavna, we're losing you. We're losing you.
one more introduction to both of your characters and... Hello. Hi, I'm Yaman Chadwal and I play Vijdas in the play. I'll quickly wrap my thing up. Devdas is like a jigsaw puzzle. बहुत सारे paths हैं जो एक साथ जुड़े हैं जिनपे सब पे अपना अपना नाम लिखा हुआ था जो eventually destined थे आने के लिए. मैं बहुत खुश हूँ. I'm very proud and very happy with the fact के उसी कड़ी में पहना कि मेरा भी नाम था in that jigsaw puzzle. And like to thank Sir and Ashwin sir for this opportunity. And see you at the theaters. हेलो एवरीवन, मैं संजीव त्यागी. सैफसर ने मुझे चुन्नी नाल के लिए चुना है और मेरी कोशिश है कि मैं उनकी उम्मीदवार खड़ा होता हूँ. थैंक यू सो मच सैफसर. और इतनी हिट और इतनी फेमस स्टोरी का एक पार्ट बनाने के लिए इतने अच्छे एक्ट्रेस के साथ काम करने का मौका दिया. बाकी सब बोल ही चुके हैं तो मैं बस यही कहना चाहूँगा कि थैंक यू सो मच. और सेक्सटर की बात दोहराना चाहूँगा कि हम बहुत लंबे समय से काम कर रहे हैं और हम सभी को इस वक्त मछली की वो आँख दिख रही है और सिर्फ आँख दिख रही है. और जैसा कि गौरव भाई ने कहा, आप देखेंगे तो हाँ, छः महीने नशा तो रहेगा. थैंक यू सो मच. सो वी गोना अनवील बिहाइंड, सो ऑल ऑफ यू विल नीड टू कम दिस साइड. जस्ट कम हियर क्लोज. सो दिस इज बीन अडैप्टेड from the original novel. So, you need to say a few words about that. दो मिनट रुका. बड़ा मुश्किल होता है सब्जेक्ट पर भी बात करना. ये किसी भी वर्जन सिनेमैटिक वर्जन से रिलेटेड नहीं है. ये नॉवल से अडेप्टेड है लेकिन वहाँ से हमने सिर्फ दो सवाल, मैं इसका आगे नहीं कहूँगा प्लीज जनाल भी टॉकिंग टू मच, मैं चाहूँगा आप लोग आके देखें. मेरे सिर्फ दो सवाल थे जब मैं स्क्रिप्ट लिख रहा था कि चंद्रमुखी का क्या हुआ देवदास के बनने के बाद, पारो का क्या हुआ देवदास के बनने के बाद. वहाँ से ये कहानी शुरू होती है और बाकी मैं चाहूँगा कर रहे हैं. लेकिन मैं फिर दोहराऊंगा, इसका किसी भी सिनेमेटिक फिल्म सिनेमा से कोई ताल्लुक नहीं है जी. I hope मैंने अपना कैरियर जो तुमसे कहा गया हो. ये पाकिस्तान के गाना थैंक यू. अरे दादा चलिए बाइक सबसे पहले रेडी.
सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन एक नई वे में आने के लिए, क्या कुछ कहना चाहते हैं आप थिएटर से जुड़े? मैं एक्चुअली शुरुआत से ही थिएटर से जुड़ा हुआ हूँ. दिल्ली में शुरुआत स्टेज से ही की थी और टेलीविज़न की जब शुरुआत की तब उसके बीच में साउथ अफ्रीका चला गया था एक ब्रॉडवे प्रोडक्शन करने के लिए. फिर बम्बई में की अश्विन के साथ और बीच में पिछले 8 साल से एक चुपके से एक कॉमेडी प्ले करता आ रहा हूँ. तो स्टेज से मैं कभी अलग होता नहीं. मुझे मेरी बैटरी का चार्जर लगता है वो, कि जब भी मुझे अपनी एक्टिंग बैटरी को रिचार्ज करना होता है तो मैं स्टेज के पास चला जाता हूँ. और आई थिंक एक अच्छे वे में एक नई शुरुआत करने का मौका मिलता है स्टेज पे एक एक्टर को. और वो सारी बातें पीछे छूट गई बिकॉज इस शो में तो फिर शुरुआत नहीं, हम पिछले जन्मों में चले गए हैं वापस से शुरू करने के लिए इस कहानी को. तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि ये जितने पैशन से बनाया जा रहा है और जिस पैशन से आपको दिखाया जाएगा, आई एम श्योर वो आपके पास रहेगा. वो नशा, वो कहानी, वो संगीत, वो नृत्य, जो मौसीकी है, जो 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 क्रेजीनेस है देवदास की, वो आपके साथ रहेगी. मेरे पास मैं बोलता रहूँगा अभी आप इन लेडीज़ से. हमने बहुत इन्जॉय किया है ये प्ले रिहर्स करते टाइम. आई थिंक सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग रोल ऑफ कोर्स देवदास का है, क्योंकि उन्हें इतने इमोशनल वे में डील करना पड़ रहा है हर एक दिन. मतलब ही हैज़ टू बी इन द सेम ट्रॉमा एंड एवरीथिंग, यू नो. सो आई थिंक इमोशनली इट्स बिन एक्सट्रीमली ड्रेनिंग फॉर एक्चुअली बोथ देवदास एंड पारो. एंड जिस तरीके से मॉडेस्ट प्ले करेगी. अच्छा, मतलब हम बीच में टोके नहीं, चंद्रमुखी का भी था. हाँ, वो आप बोल दो. चंद्रमुखी नहीं, पर ये कहानी चंद्रमुखी से शुरू होती है और एक वजह से शुरू होती है. और हमारी कहानी में ओरिजिनल देवदास में अगर आपको हमेशा ये शिकायत हो, जो मुझे रही है, कि देवदास पारो का रिश्ता दिखता है और देवदास चंद्रमुखी का रिश्ता बड़ा अधूरा सा लगता है, समझ में नहीं आता कि क्या है, इसमें आपकी ऐसी कोई शंका नहीं रही. पर मुझे ये लग रहा है कि इस वाली कहानी में आपको देवदास की कहानी से जितनी खलिशें होती हैं, जैसे एक पहलू इन्होंने कहा या एक पारो का क्या हुआ, या आप जब देवदास देखने आते हैं तो आपको पता होता है कि एक दर्द लेके आपको घर जाना है, ये सारी खलिशें मिटाई दी है हमारे डायरेक्टर ने. आई एम श्योर आप एक सुलेस और एक अपने ही तरीके का एक पीस, एक नया पहलू लेकर घर जाएंगे और इतना सुंदर म्यूजिक लेकर घर जाएंगे कि वो आपके जहन से छूटेगा नहीं. तो हमारा म्यूजिक एक अलग एल्बम के रूप में आप लोगों के सामने आएगा, उसे जरूर सुनिएगा. हम आपको प्रॉमिस कर रहे हैं कि आप हमें उस म्यूजिक के लिए थैंक यू कहेंगे. सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या होती है, टाइमिंग क्या कुछ बता सकते हैं जिस पे सबसे ज्यादा वर्क करना पड़ता है? आई थिंक थिएटर ऐसी कोई बात डेफिनेटली नहीं है, चाहे वो तीनों मीडियम्स हो, टेलीविज़न हो या फिल्म्स हो या थिएटर हो. अपने किरदार को समझकर वो बन जाना और उसे ठीक तरीके से निभा पाना जिस तरीके से आपकी कहानी चाहती है, ये सबसे बड़ी बात है मुझे लगता है. और हाँ, थिएटर की अगर बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे क्योंकि टेक रीटेक्स होते नहीं हैं, आप ये कह नहीं सकते कि ये लाइन मैं फिर से कहूँ या सॉरी गलती हो गई, तो आपको वो चलते रहना पड़ता है, वो करते रहना पड़ता है. तो एक प्रोसेस रहती है हमेशा. और पर मोर देन चैलेंज मुझे लगता है वो प्रोसेस बहुत सुंदर है और वो आपको जोन में रखती है. सो दैट्स समथिंग, वो एक नशा है जो इंटरेस्टिंग है बहुत. आपके हिसाब से क्या है यार, ये वाला प्ले आप आधे मन से, हम एक्टर्स की ना आदतें होती हैं रोल करने के बाद, और ख़ासकर अगर आपको किसी रोल के लिए शोहरत मिल जाए तो आपकी कुछ हैबिट्स बन जाती हैं. आप एक टोन में बोलते हैं, आप एक तरीके से खड़े होते हैं. इस प्ले में वो सब भूलना पड़ा. ये सचमुच एक नई शुरुआत वाली बात है जहाँ पे आपको ये भूलना पड़ता है कि आप एक एक्टर हैं और आपको अपने बचपन में जाना पड़ेगा और आपको अपने अंदर सोल में ढूंढना पड़ेगा उन रिश्तों के बारे में आपकी क्या फीलिंग्स हैं. और ये उस पागलबंदी के बिना नहीं हो सकता. सेट पर एक मजाक है कि ये पीपी प्रोडक्शंस हैं, पागलबंदी प्रोडक्शंस.
क्योंकि ये उस पागलपंती के बिना नहीं हो सकता, ये किसी स्टाइल के चलते नहीं काम चलेगा, ये मेरी आवाज़ के चलते नहीं चलेगा, ये किसी भी बात से नहीं चलेगा, ये उस पागलपंती पे ही चलेगा, उस पैशन से ही चलेगा और सब उसमें डूब गए हैं। अब दो चार महीने के बाद अगर आपको खबर आए कि हम सब किसी ना किसी साइकेट्रिक हॉस्पिटल में हैं तो ज़्यादा हैरान मत होइए। नहीं, उनका कंपैरिजन करना बड़ा गलत होगा क्योंकि एक 1955 की फिल्म है और एक 2000 कुछ की फिल्म है। और जो बिमल रॉय ने ब्लैक एंड वाइट में रिक्रिएट किया कलकत्ता, उस दौर को दिखाया, जो अमीरी गरीबी दिखाई, और जो भंसाली साहब करते हैं वो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, आप कंपेयर नहीं कर पाएंगे उनको। मेरी पर्सनल प्रेफरेंस बिमल रॉय वाली है, पर वो मैं एक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कह रहा हूँ, मैं कहानी के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ। मुझे उसमें ज़्यादा ट्रेजेडी महसूस होती है और कहीं मेरी शुरुआत वहाँ से, मैंने सोचा था कि मैं शुरुआत वहाँ से करूँगा और फिर पहले दिन ही सर ने मुझे दो थप्पड़ मारे और कहा कि खबरदार जो तुमने कोई रेफरेंस रखा, और हम यू नो वही केजी में पहुँच गए वापस। तो अब हम अभी क्लास 4 में हैं और अगले अगले एक महीने में होपफुली ग्रेजुएशन तक पहुँच रहे होंगे। जब तक आप नहीं, मैं कह रहा हूँ जब तक लोग हमको देखने आए तब तक होपफुली ग्रेजुएशन तक पहुँच रहे। नहीं, ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है, बिकॉज थिएटर गोइंग ऑडियंस जो है वो बहुत सारी है एंड पीपल लव वॉचिंग। जो लाइफ का जो मज़ा है, द पैशन, द एनर्जी इन द लाइव ऑडियंस इज टोटली डिफरेंट दैन इन द फिल्म्स। तो नहीं, ये बिल्कुल गलत पॉइंट है, लोग बहुत इंटरेस्टेड हैं। इनफैक्ट मुझे ये लग रहा है और मैं ये बहुत ही स्ट्रांगली कह पाऊँगी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थिएटर कर रही हूँ कुछ पिछले 5 सालों से। थिएटर नाटक देखने आ रहे वाले लोग जो है उनको इस बात की इतनी ज़्यादा वैल्यू है कि हम लोग सामने बैठकर एक एक्सपीरियंस ले पा रहे हैं। जैसे आप अगर देवदास की बात की जाए तो देव पारो नदी पर है तो उनको लगेगा कि हम भी उनके साथ नदी पर हैं। इसकी वैल्यू है, रियल एक्सपीरियंस है, वो आप हाथ बढ़ाकर किसी को छू पाएंगे, इतना रियल है, जिसकी वैल्यू है ऑडियंस को। और ऐसा कतई नहीं है कि ये कम हो रहा है। अपने अपने मीडियम की अपनी अपनी एक पहचान है, मुझे लग रहा है। आप ऐसे हाथ बढ़ाएंगे तो मैं आगे छू लूंगा आपको, ऐसी बात नहीं। बहुत लड़कियां आने वाली है। जो पॉइंट सचमुच है जो मैं एंडोर्स करना चाहता हूँ वो ये कि दुनिया भर में ब्रॉडवे स्टेजेस होते हैं, थिएटर होते हैं, जो अगर आप कभी उन शहरों में, उन देशों में जाएं तो आप कई डॉलर, कई यूरो खर्च कर स्पेशली वो प्रोडक्शन देखने जाते हैं, जो सालों साल, दशकों तक चलती हैं वो प्रोडक्शंस। एक्टर बूढ़े हो जाते हैं पर वो प्रोडक्शन चलती रहती है, बिकॉज थिएटर का जब वो इस स्केल पे होता है तो वो मज़ा है। और मैं बहुत खुश हूँ कि इंडिया में वो शुरुआत हुई है और मैं बहुत खुश हूँ कि इस स्केल पर, इस खूबसूरती के साथ इस किस्म की प्रोडक्शन जब लोगों के सामने आएंगी तो मुझे लगता है कि यहाँ भी ऐसा होगा। लोग मुंबई जब घूमने आएंगे तो कहेंगे देवदास देखने ज़रूर जा रहे हैं। क्या बात है, थैंक यू। थैंक यू सो मच। जी, बस ये खूबसूरती बरकरार रहे, 16 से लेके 25 तक जो पहला सीज़न है और आप सब आए हैं, और ये बड़ा मज़ेदार जर्नी है और मैं ये चाहता हूँ कि इसमें उमंग सर भी हैं, अश्विन सर हैं, सब हैं, आप सबका आशीर्वाद है कि ये जर्नी उतनी खूबसूरत रहे, चलती रहे, मेहनत चल रही है और वो ट्रांसलेट करे। बस मेरी वो मैं आपको शो जवाब देखेंगे। नहीं, क्यों नहीं, क्लू तो मैंने आपको दे दिया कि ये कहानी के उसके दो चीज़ें हैं कि चंद्रमुखी का क्या हुआ और पारो का क्या हुआ, तो वहाँ से ही पूरी स्क्रिप्ट लिखी गई उस पॉइंट ऑफ व्यू से। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, हमने नॉवल का जो क्लासिकल जोन है वो हमने बरकरार रखा है, हमने उसको छेड़ने की कोशिश नहीं की, मॉडर्नाइज करने की कोशिश नहीं की, सिर्फ कुछ सवाल थे एज अ रीडर और ऑल्सो एज अ फिल्म वॉचर। मैंने सहगल साहब वाली फिल्म भी देखी थी, दिलीप साहब वाली भी देखी थी और बचपन से लेकर अब तक ये पूरी जर्नी रही, मसारी साहब वाली देखी और कई बार देखी हैं सारी फिल्में, और ये नावल मैंने तकरीबन 4-5 बार पढ़ी थी, और जब जब लिखने बैठा था तो एक बार फिर पढ़ी,
तो ये सवाल आया कि उनका क्या हुआ, वो जवाब आपको थिएटर में दूंगा। हमारा योगदान तो इतना ही है कि जो ये लिखते हैं उसको बड़े पर्दे पर, मतलब जैसे थिएटर, सिनेमा नहीं लेकिन थिएटर भी है, वहाँ कैसे दर्शाया जाए और सेट्स ऑप्यूलेंट करना, बिकॉज एक स्टोरी इतनी लार्जर देन लाइफ है तो हमारे सेट्स भी उतने लार्जर देन लाइफ होने चाहिए। एंड पता है कि पारो का घर होगा, देवदास का घर होगा, चंद्रमुखी की जो हवेली होती है, वो जो जहाँ डांस करती है वो होगा, लेकिन उसमें नया क्या है? तो नयापन लाने की कोशिश की है। LEDs के क्या होगा, सेट्स अंदर बाहर, थिएटर का एक मज़ा अलग होता है कि सेट्स ऊपर से आ सकते हैं, साइड से आ सकते हैं, तो सब ध्यान में रख के ही मैं इनको चुनौती देता हूँ कि मेरे सेट्स ये है, अब दिखाओ आप इसमें सीन्स कैसे डालोगे। तो हाँ, उनको जो चाहिए रिक्वायरमेंट वो तो हम करते ही हैं, लेकिन फिर ये होता है कि मेरे में जो छोटा सा कीड़ा है, जो स्टेज का कीड़ा, वो जाग जाता है कि चलो ऐसे नहीं तो ऐसे करते तो कैसा लगेगा। जैसे एक छोटा सा ट्रेन सीक्वेंस जो है, जो हमेशा रहा है, हर देवदास के इसमें मूवीज़ में रहा है, तो यहाँ हमने कोशिश की कि यार सेट इतना बड़ा बना देंगे, जाएगा कहाँ, आएगा कहाँ, और सिर्फ एक मिनट के लिए यूज़ हो रहा है तो वर्थ नहीं है, तो हम कैंसिल करने वाले थे। लेकिन इन्होंने देखा नहीं नहीं सेट बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे तो चाहिए ये, कैसे करेंगे? फिर बाद में या इनको जाके कन्विंस करना, इतना बड़ा डब्बा बनाने वाले हैं जो घूमेगा, ये करेगा। मैंने थोड़ा पट्टी पढ़ाई की, ऐसे आ सकता है, ऐसे घूम सकता है, फिर भी पासवर्ड, हाँ आइडिया तो अच्छा है। तो सर जी गए वापस, और वापस बोला कि मैं तो इस पर गाना करूँगा, उसके छत पर बिठाऊँगा, मतलब ये सब बोलना नहीं चाहे, लेकिन बहुत अच्छा एक तालमेल जो हुआ कि सेट से ओरिजिनेट हुआ या आइडिया पहले आया, वैसे तो तालमेल अच्छा हो रहा था। उस हिसाब से हम कहना चाहते हैं कि हम सब कर चुके हैं, तो हम एक दूसरे को छाटना चाहते हैं कि इन्होंने इतने सारे साल में अश्विन करते आए थिएटर्स, अब नया क्या? तो नए की खोज में हम लगे पड़े हैं, एंड होपफुली देवदास विल आंसर एवरीथिंग एंड इट इज़ ऑप्यूलेंट। नहीं, पब्लिक है वो तो ऑब्वियसली, नाम ही इट्सेल्फ इज़ अ ह्यूज सक्सेस, सबको पता है देवदास हिस्ट्री में है। जैसे हम देखना चाहेंगे कि इन्होंने इसको कैसे नए तौर से दिखाया, ये है कोशिश। सर आप क्या कहना चाहेंगे, बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है ये। प्रोडक्शन को ऐसा डिज़ाइन किया गया है कि ये ट्रैवल कर सकता है। हमारा टारगेट है 500 शो करनी है, इनको अलग अलग लैंग्वेज में हम लोग टेलीटाइप कर रहे हैं, जिससे हिसाब से डिज़ाइन हुआ है। इनफैक्ट सेंटर जो ऊपर मेन सेट का है, ऑपरा स्टाइल में जो टेलीटाइप है, वहाँ हम लोग कर रहे हैं। तो कोई भी जो शो देखेगा वो अंग्रेज़ी में पढ़ सकते हैं, या चीनी में, या रूसी में, या फ्रेंच में। तो वो उस हिसाब से हम लोग ने ये प्रोडक्शन को तैयार किया कि इट ट्रैवल्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, बिकॉज हमारा एक ही मकसद है। इंटरनेशनली प्रोडक्शन हमारा देश में इज़ नॉट माई फर्स्ट प्रेफरेंस, वॉट इज़ आर कल्चर। एंड इफ़ यू से UK हैज़ विलियम शेक्सपियर, वी हैव सरोज चट्टोपाध्याय हु इज़ द राइटर, सच रिच कल्चर, वी शुड शो द वर्ल्ड वट वी कैन डू, वी आर वेरी प्राउड ऑफ आर कल्चर एंड पीपल इन द वर्ल्ड नीड टू सी दिस, लेट आर पीपल हियर सी इट। आई थिंक इसका सक्सेस इंटरनेशनल बहुत होगा। तो उस हिसाब से हम लोग प्लानिंग करें कि इनका जो सेट्स भी बनाए हम लोग ने बैठ के डिज़ाइन किया कि उसको कैसा कोलैप्सिबल 3 कंटेनर में कैसे फिट करके उसको ट्रैवल करके उसको इंटरनेशनल UK हेल्थी स्पेक्स के हिसाब से बनाए कि कल वो कोई भी इंटरनेशनल थिएटर, वेस्टर्न हो या ब्रॉडवे हो, उसमें हम चला सकें। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट। सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, कि आप अपने क्या कुछ कहना चाहते हैं आज के पास में। एक तो कुछ ख़ास बात है जो ये रोल मैंने चूज़ किया, मुझे ये जैसे मैंने कहा कि कौशल्या जो देवदास में थी, आज मैं एक पहली कलाकार हूँ मैं जो फिल्म में भी कौशल्या और थिएटर में भी कौशल्या का रोल कर रही हूँ मैं। तो और दूसरी एक बात, इतना बड़ा प्रोडक्शन मैंने नहीं किया है जिसका मुझे एक्सपीरियंस चाहिए था। नाटक मैंने बहुत किए हैं, लेकिन जो रेगुलर नाटक होते हैं उस तरह के नाटक, बट ये नाटक मैं हमेशा जब लंदन में का जाती थी, घूमती थी, तब मैं जब नाटक उनके देखती थी तो मुझे ऐसा लगता था कि वाह
वो वॉट अ प्रोडक्शन ग्रैंडियर, इतना ये सारा अब हो रहा है अपने यहाँ पे. और आई एम रियली थैंकफुल एंड ग्रेटफुल कि मैं उसकी एक उसमें एक भाग ले रही हूँ, मैं एक किरदार कर रही हूँ. इतने बड़े इसका जो शुरुआत अभी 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 हुई है, ये सब बड़े नाटक की ना, दिस काइंड ऑफ थिंग. सो आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट. बिसाइड्स नाटक का एक मज़ा और होता है, हर कलाकार यही बोलता है, नाटक का एक मज़ा और होता है. इसमें बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेगी हर किसी को, मतलब ना ही सिर्फ एक्टर को बट टेक्निकल लोगों को, साउंड लाइट हर चीज़ें बहुत ज़्यादा. 2-2.5 घंटे बिल्कुल अटेंशन कहीं इधर उधर नहीं होना चाहिए. जब इतना बड़ा प्रोडक्शन करते हो आप तो ज़रा सी भी गलती पकड़ी जाती है. जितना बड़ा स्टेज उतनी बड़ी गलतियाँ, उतनी बड़ी उसकी चर्चा, तो ज़रा सा भी कुछ हो तो पकड़े जाएंगे. तो सबके ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है और दैट इज़ अ चैलेंज, यू नो. नहीं तो कुछ कुछ चीज़ें अरसे बाद थोड़ा लाइटली लेना शुरू करते हैं. एक्टर सीनियर हो जाते हैं हमारे जैसे, तो हो जाएगा, कर देंगे, उसमें क्या है, ऐसे हो जाता है. अभी यहाँ पे वो नहीं चलेगा. सो आई हैव टू बी वेरी केयरफुल एंड वेरी अटेंटिव. कहा जाता है कि एक्टर मीडिया में कितनी प्रिपरेशन करनी पड़ती है. नहीं, बहुत ज़्यादा इसके लिए भी बहुत ज़्यादा. बिकॉज क्या है, इसमें रीटेक का सवाल नहीं है ना, वो एक बड़ा चैलेंज है. रीटेक का सवाल नहीं, अगर लेकिन थिएटर का एक उसूल है, भूलना अलाउड है, पकड़े जाना अलाउड नहीं. तो अगर आप उस वक्त मैनेज कर सकते हैं बगैर ऑडियंस को समझे, तो देन यू आर ऑल राइट. सो थिएटर आपकी हर शो पे परीक्षा है, हर जितने आप शोज करेंगे उतनी परीक्षा है. कभी तो, आपके साथ ऐसा हुआ? हाँ, कई बार होता है मराठी थिएटर. बाप रे बाप. या अभी हाल ही में हम नाटक कर रहे थे, मोहन जोशी और मैं, मराठी नाटक था. तर माझी आई तिचा बाप कॉमेडी था, शुक्र है कॉमेडी. और मोहन जोशी एक बहुत ही उम्दा कलाकार हूँ, और उनके चेहरे पे ना एक स्माइल आती है, तो स्माइल उनकी देख के मुझे इतनी हंसी आती थी. और मेरा ऐसा, मैं उनके ऊपर बहुत गुस्सा करती हूँ, तो उनका चेहरा मैं उनको सामने देखती नहीं थी, उनके सामने मैं देखूँगी तो मैं हंस पड़ूँगी. तो एक बार ऐसे हुआ कि मेरी नज़र उनसे मिली और वो हंस पड़े, और मेरी आई कुड नॉट स्टॉप लाफिंग. मैंने एग्ज़िट ली फिर इन्होंने स्टेज पे मैनेज कर लिया. फिर मैं थोड़ी दो चार सेकंड के बाद मैं वापस आ गई स्टेज पे. मैंने उसको देखने, आई डोंट वांट टू लुक एट हिम ओनली. ये कई बार होता है, हर कलाकार के साथ होता है, भूल जाते हैं बहुत टाइम, ये सब होता है. ये तो मज़ा है थिएटर का. थिएटर करते हो सबसे ज़्यादा क्या चीज़ इम्पोर्टेंट रखती है, टाइमिंग क्या? नहीं, थिएटर में आपका चेहरा नहीं नज़र आता. आप गले से एक्टिंग करते हो, आपकी बॉडी लैंग्वेज नज़र आती है, बस ये दो चीज़ें नज़र आती हैं. किस पे ज़्यादा मेहनत करते? गले पे, आवाज़ आपका एक्ट करता है. चेहरा सिर्फ फर्स्ट 3-4 रो में बैठे हुए लोग को दिखाई देता है, पीछे वाले लोगों को चेहरा नहीं दिखाई देता. तो आपका आवाज़, आपकी आवाज़ है वो एक्ट परफॉर्मेंस करेगी. थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच. ओके, थैंक यू.